पास ये कंप्यूटर आया हुआ था, बट इसमें विंडोज़ का प्रॉब्लम था क्योंकि बार बार वो रिस्टार्ट मार रहा था। तो इसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि ये जो साटा केबल लगा हुआ है इसमें प्रॉब्लम था, तो हमने इसे चेंज किया है। और चेंज होने के बाद मैंने इसमें विंडोज़ डाल दिया है। अभी भी देखो विंडोज़ रेडी हो रहा है। विंडोज़ होने के बाद हम इसमें ये हार्ड डिस्क लगाएंगे। हार्ड डिस्क लगाने के बाद हम इसे पैक करेंगे। पैक करने के बाद हम इसे बेसिक सॉफ्टवेयर डाल के साथ कस्टमर को दे देंगे। तो आपको भी इस तरह के वीडियोज़ देखने हैं तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपको किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय जय हिंद।